चलो देखते हैं हम तीनों में से किसका बाइक बेहतर है। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, कैसा लगा? अच्छा लगा ना? कुलवा वेनम, तेरे से अच्छी तो मेरी बाइक है। अभी रुको गाइस, मैं दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, कैसी लगी? अच्छी लगी ना? कुलवा वेनम से अच्छी बाइक मेरी है। स्पाइडरमैन को देखने से पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। हम तीनों में से जिसका आपको बाइक अच्छा लगा, कमेंट कर दीजिएगा। यह देखो मेरे प्यारे बच्चों, कैसा लगा?